हाय दोस्त, क्या आप बिजली का काम करके ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हैं? अगर आप चाहे तो मेरे वीडियो आपके बहुत काम आ सकते हैं। मैं इलेक्ट्रिशियन के बारे में वीडियो बनाता हूँ। चलिए हम वीडियो शुरू करो। दोस्तों, एक लाइक एक सब्सक्राइबर ज़रूर करो। 1 सब्सक्राइब एंड 1 लाइक प्लीज फ्रेंड्स। हाय दोस्त, आज मैं दिखा रहा हूँ 90 डिग्री केबल ट्रे बनाने के लिए। ये वीडियो आपके लिए है। आप इलेक्ट्रिशियन सीखना चाहते हैं ना? ये वीडियो आपके लिए है। ये वीडियो पूरा देखिए। ये वीडियो से आप अच्छा से सीख सकते हो। तो दोस्त, आज मैं दिखा रहा हूँ ये 90 बनाने के लिए। ये ट्रे कटिंग इलेक्ट्रिशियन के लिए बहुत काम आ सकता है। ये जानना बहुत ज़रूरी है। आज मैं दिखा रहा हूँ, सीख रहा हूँ ये 90। ये अच्छा है 90। ये 90 बनाने के लिए एक तरीका है। मैं ये सिखाने लग रहा हूँ। ये देखिए, ये 90 ऐसे देख रहे हैं 90। अच्छा, मैं आप आप इधर देखिए, इधर आइए, इधर देखिए। इधर मैं इसमें 90 बनाने लग गया। इसमें 90 बनाने के लिए ये पहले ए नापना। ये देखिए, ये नापना, ये 20 सेंटीग्रेड, यानी कि 200 mm का है। 20 सेंटीग्रेड ना, ये 20 सेंटीग्रेड क्या करना है, जिधर बनाना है, जिधर 90 बनाना है, जिधर एल लगाना है, उसमें निशाना लगाना है। पहले मैं इधर बनाना लगा रहा हूँ। इसमें देखिए, इसमें बनाने के लिए, इसमें इधर तरफ एल बनाने के लिए ये देख रहा है। ये पहले नापना, ये 20। इसका ध्यान दीजिए, इसका डबल बनाना है। ये सेंटर पॉइंट आया ना, इसका 20 है ना, 20 इसमें रखना है। 20 का सेंटर इसमें रखना है, इसमें रखना है। इधर तरफ 20, ये देखिए, इधर तरफ 20, इधर तरफ 20। ये 40 बनाना है। इसका पहले ये नापना है, इसका सीधा डबल बनाना है 90 बनाने के लिए। इसमें 40, देखिए, ये 40 से ये इधर आएगा, ये इधर तक आएगा। इधर से इधर एक मार्क लगाना है, इधर एक 20। ये सेंटर से इधर तरफ 20, देखिए, इधर तरफ 20। अब ये सेंटर से इधर तरफ 20, ये देखिए, ये 20 में एक मार्क लगाना है। मार्क लगाने के बाद अभी ये सेंटर से ये सेंटर में ये चैनल रखिए। इसके ये कोई भी सीधा जो है, सीधा रख के ऐसे मार्किंग करना है, ऐसे। अभी इधर 20 का निशान है ना, ये इधर तक, इधर 20 का निशान है। अभी क्या करना है, अभी ये निशाना लगाना है। ये 20 का है। हमारा मार्क थोड़ा सा अच्छा नहीं है। अभी क्या करना है, अभी ये ऐसे वाला बनता है ना, ऐसे वाला, ऐसे वाला, ऐसे वाला। ये सेंटर है, ये सेंटर है, इसका इधर तरफ 20, इधर तरफ 20। अभी क्या करना है, अभी इसका ऐसे निकाल के रखना है। ये कट करके निकाल के फेंकना है। ये देखिए, मैं कट करके निकाल के रखना है।
अभी देखिए ये ऐसे वाला निकलेगा, ये इधर तरफ 20 का निकल गया, ये 20 का निकलेगा, ये फेंक देना है। ये ध्यान से देखिए, ये इधर एक तरफ कट मत करना, एक तरफ कट मत करना। ओके, इसका एक तरफ का क्या करना है, एक तरफ का बचाना है। बचाने के लिए इधर तरफ इधर लॉक लगाना है, इधर तरफ ये भाग रखना है, ये लॉक लगाना है। अभी मैं काट के दिखाऊंगा। अभी देखिए, ये कट मत करना, इसे इसका धार कट करना है, इसका एक डील है, इसका डील कट करना है, इसका भी एक डील कट करना है। ये सेंटर का कट करना मत है, ये लॉक बन जाएगा, इधर से लॉक बन जाएगा। अभी ये इसमें थोड़ा सा कट करना है, देखिए। ऐसे वाला थोड़ा सा कट करना है, ये मत कट करना है, ये वाला रखना है, कभी ये वाला भी रखना है, ये वाला भी रखना है। थोड़ा सा छोटा हो गया अपने। इसके बाद क्या करना है, इसके बाद अभी ये मोड़ना है, इसके बाद अभी ये मोड़ना है। ऐसे मोड़ना है।
कैसे होना है ये इधर तरफ ऐसे ये नहीं। ये ऐसे रखना है। ये लॉक है ना, ये लॉक इधर रखना है। ऐसे लगाना है। मेमोरी फुल होता है ओके अंदर हाँ। चल ही रहा सका फुल है। ऐसे ऐसे बनेगा। देखिए बस ऐसे बनेगा। ये 90 बनेगा। ये बनेगा। आगे क्या करना है इसके बाद ये मक्की स्क्रू, ये मक्की स्क्रू है ना, ये वाला इसमें लगाना है। सबसे पहले इधर ही लगाना है। टाइट करके इधर टाइट करके ये वाला स्क्रू, ये वाला मक्की स्क्रू लगाना है। ऐसे इधर से ऐसे लगाना है। ऐसे अल्टोस ऐसे लगाना है। अभी ये वाला इसमें लगाना है। ऐसे लगाना है। ये वाला ऐसे लगाना है। आगे ऐसे ये वाला इसमें लगाना है। ये वाला लगाना है। ऐसे होगा ना। तो बस ध्यान से देखिए, ये इधर से बाहर तरफ अंदर नहीं लगाना है, क्योंकि इसमें वायर आएगा, ऐसे चोट पड़ेगा, इसलिए बाहर तरफ नहीं लगाएगा। अभी इधर लगाना है।
तो दोस्त ये हो गया है ना। इसमें तीन स्क्रू लगाइए, इसके दो, इसके ना मक्की स्क्रू लगाइए। अभी इधर ऐसे निकलेगा, इसको क्या करना है, इसके काट ये हो गया, ये 90, ये देखिए, ये हो गया, ये लगाएंगे 90, ये 90 हो गया ना। तो दोस्त वीडियो पसंद आएगा तो एक लाइक एक सब्सक्राइब कर दीजिए, ऐसे वाला वीडियो बहुत बनाएगा।